Seth Rollins और Finn Balor के बीच World Heavyweight Championship के लिए Money in the Bank में बहुत ही खतरनाक मैंच हुआ है या तक कि Damien Priest भी अपना Money in the Bank का Briefcase लेकर आगई आप देखरे हैं Wrestling Indy Mania सब वीडियों को लाइक और सियर जरूर करें फैंस को लग रहा था कि इस मैच के लिए Demon Finn Balor आ सकते हैं पर ऐसा नहीं हुआ पर Finn Balor अपनी एंट्री में मास्क के साथ आए Seth Rollins का तेई फैंस ने थीम सोंगाना शुरू कर दिया ये मैस था World Heavyweight Championship के लिए Seth Rollins के रिप्स में चोट लगी थी और मैच के शुरूआत में Finn Balor इसका फाइदा उठाना चाते थे पर उल्टा Seth Rollins ये रिंग से बाहर Finn Balor के उपर कूद गए और Seth Rollins ने Finn Balor को एक Closed Line लगाई और फिर उनका सर्व Announceर स्टेबल पर मार दिया पर जैसे ही Seth Rollins रिंग में आने लगे तो सारा मैच पलट गया और Finn Balor ने Seth Rollins की रिप्स पर अमला करना शुरू कर दिया इसके बाद तो Finn Balor ने मैच को एक तरफसा कर दिया वो लगातार Seth Rollins को मारने लग रहे थे इसके बाद तो Finn Balor को भी ये लग रहा था कि वो मैच जीतने वाले हैं पर तबी Seth Rollins ने थोड़ी वापसी करने की कोच इसकी पर वो ऐसा नहीं कर पाए फिर तो Finn Balor ने फिनिसिंग मूब की तयारी कर ली पर तबी Seth Rollins ने एक जबर ज़स सुपरगिक लगा दी दोनोई रिंग में पड़े हुए थे पर तबी एंटरी हुई Money in the Bank विनर डैमियन प्रीष्ट की ये देखकर Seth Rollins के तो हो सुड़ गए और उनका ध्यान जैसा ही Finn Balor से अटा तो Finn Balor ने इस बाद का पूरा फायदा उठा लिया और Finn Balor ने Seth Rollins को रिंग से बार कहीं कूडी करा लगा दी उस समय लग रहा था कि Finn Balor मैच को जीतने वाले हैं पर जैसा ही Finn Balor फिनिसिंग मूब लगाने के लिए रोप पर चड़े तो डैमियन प्रीष्ट खड़े होकर आगया आने लगे ये देखकर Finn Balor को लगा कि वो Finn Balor पर हमला करने वाले हैं बस इसे चीज़ का Seth Rollins ने फायदा उठा लिया और स्टोंप लगा कर Finn Balor को हरा दिया मैच के बाद भी Finn Balor डैमियन प्रीष्ट से लड़ दे रहे पर तब इस बात का कोई फायदा था नहीं क्योंकि Seth Rollins ने अपनी चैंपेंसिप बेल्ट डिफेंड कर ली आप देख रहे हैं रैसलिंग इंदी मेन्या डबलो डबलो एक आर खबर के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना बुले